अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैंने अपने गांव मालनोरवेना थारपारकर से अपनी क्वाड बाइक लेकर मिट्टी सिटी जा रहा हूं। क्वाड की ट्यूनिंग करवानी है क्योंकि काफ़ी दिनों से इसकी सर्विस नहीं हुई। हमारे गांव से मिट्टी तकरीबन 6 किलोमीटर के फासले पर है, तो चलिए सफ़र शुरू करते हैं। कहीं भी जाओ मैं साथ दूंगा, कहीं भी जाओ मैं साथ दूंगा, किसी से निभाओ किसी से निभाओ मैं साथ दूंगा, कहीं भी जाओ मैं साथ दूंगा, कहीं भी जाओ। सुना है किसी की तुम हो गई हो, सुना है किसी की तुम हो गई हो, उन्हीं से। रास्ते में आपने शायद नोट किया होगा, क्वाड बाइक थोड़ी वॉबलिंग कर रही है। इसकी वजह यह है कि मैंने पहले ऑफ रोडिंग के लिए टायरों में हवा कम रखी हुई थी ताकि रेत में बेहतर ग्रिप मिल सके, लेकिन अब क्योंकि रोड पर जा रही है इसलिए पहले टायरों में हवा फुल करवाते हैं, फिर चलते हैं आगे। अब हम मिट्टी की पुलिस चौकी के करीब पहुंच गए हैं। यहाँ एक हवा वाला है। पहले यहाँ टायरों में मुनासिब हवा भरवाते हैं ताकि राइड बिल्कुल स्मूथ हो जाए। बस जी, हवा भर गई है और अब क्वाड बाइक काफ़ी बेहतर चल रही है। अब सीधा मिट्टी शहर की तरफ चलते हैं। जुदा मुझसे होना थी मजबूरी तेरी, जुदा मुझसे होना। हम बस टर्मिनल से होते हुए शहर के अंदर दाखिल हो रहे हैं और अब सीधा मैकेनिक की दुकान पर पहुंचते हैं। से होना थी मजबूरी तेरी, सपनों में आओ मैं साथ दूंगा, सपनों में आओ मैं साथ दूंगा, किसी से निभाओ किसी से निभाओ मैं साथ दूंगा, कहीं भी जाओ। अल्हम्दुलिल्लाह मैकेनिक ने क्वाड बाइक की अच्छी तरह से सर्विस कर दी। सबसे पहले इंजन का पुराना आयल निकाला और मैंने नया एवोलेन का आयल डलवाया। इसके बाद कार्बोरेटर खोलकर अच्छी तरह साफ किया, दोबारा फिट किया और बाकी जरूरी अब पहले से काफ़ी आने के बाद मैंने मैकेनिक को उसकी मेहनत के पैसे दिए, क्वाड स्टार्ट की
और अब वापसी अपने गांव की तरफ रवाना हो रहा हूँ। अगर आपको हमारी आज की ये राइड और क्वाड की सर्विस वाली वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में ज़रूर बताएं कि अगली वीडियो किस मौजू पे देखना चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।